ये दोनों टैबलेट सिट्रीजिन है। देख रहे हो यहाँ पे सिट्रीजिन लिखा हुआ, ये सिट्रीजिन है। ये छोटी आती है, ये वाली मिलेगी जो एविल रहती है। ये सर्दी जुकाम दांत खुजली सभी में ले सकते हैं। ये छोटी वाली है सिट्रीजिन, और ये बड़ी वाली भी सिट्रीजिन है, ये भी ले सकते हो। ये ज़्यादा क्रोनिक सर्दी जुकाम है तो ये ले सकते हैं, ये वाली सिट्रीजिन। ये बड़े पत्ते में है जो ये